हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम लाए हैं एक वीडियो। आज ये सिस्टम पे होने वाली है। पायनियर कंपनी का एवीआर सिस्टम आया है रिपेयरिंग के लिए, जिसका मॉडल नंबर है, देखिए, एवी रिसीवर VSX524। ये वर्किंग है, चालू है, फंक्शन सब काम कर रहे हैं, लेकिन इसके अंदर साउंड नहीं आ रही है। देखिए, ये ऑन कर दिया है। मैं एक रिले भी कट करती है। देखिए, रिले भी ये कट करती है, मतलब कि हमारा स्पीकर सेक्शन ऑन कर देती है। ठीक है, लेकिन इसके अंदर से साउंड आउट नहीं हो रही है। तो इसको हमें कैसे चेक करना है? तो सबसे पहले तो हमें किसी भी एक लेफ्ट राइट चैनल पर एक स्पीकर की वायर लगा देनी है। ठीक है, इसके बाद हमें ये कंफर्म करना है कि फॉल्ट जो है हमारा एम्प सेक्शन से है या हमारा प्री एम्प सेक्शन से है, मतलब कि या इस बोर्ड से है या एम्पलीफायर सेक्शन से है। ये एम्पलीफायर का बोर्ड है, इधर से है। तो हमें क्या करना है, जिस चैनल पे हमने स्पीकर की वायर लगाई है, उसी चैनल के यहाँ पर देखिए पिन लगी हुई है। ये ये कनेक्टर लगा हुआ है, ये वाला। तो इसमें देखिए, यहाँ पर साइड में लिखा होगा, देखिए इस साइड लिखा हुआ है। ये देखिए, इस साइड लिखा हुआ है कौन सा लेफ्ट राइट है, कौन सा सराउंड का है, कौन सा सेंटर का है। ठीक है, इस कनेक्टर पर साइड में यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, पहले हमें ये कनेक्शन पता करना है कौन सी हमारी वायर उसकी है। तो सिर्फ उसी वायर को हमें ओपन करना है, यहाँ से निकाल के, सिर्फ उसी वायर को जिस पे हमने स्पीकर की वायर लगाई हुई है। ठीक है, यहाँ से इस वायर को एक एक वायर को निकाल लेंगे और उस वायर पे की जगह पर उसको हम हटा देंगे। और यहाँ पर देखिए, ये जो इसकी पिनें हैं, यहाँ पर इस पे हल्का सा हम ऐसे टच करके देखेंगे तो इसमें स्पीकर से हमिंग की साउंड आनी चाहिए। ठीक है, अगर वो साउंड आ रही है तो ये हमारा एम्पलीफायर सेक्शन ओके है। हमें चेक करना है प्री एम्पलीफायर सेक्शन बैक साइड से। ठीक है, तो अब यहाँ पर हमें और भी चीज़ देखनी है। ये हम इसके अंदर लीड लगा लेंगे, ये ऑडियो सिग्नल देने के लिए। एनालॉग पे लगा दिया है मैंने, देखिए डीवीडी मोड पे, ये डीवीडी मोड पे लगा दिया है। और यहाँ पर हमने ऑडियो चालू कर दी है। चालू करने के बाद हमें यहाँ पर जो है ऑडियो सिग्नल चेक करने हैं, वही लेफ्ट राइट चैनल चेक करना है हमारा, हमें यहाँ पर इस कनेक्टर पर, यहाँ पर। ठीक है, यहाँ तक अगर हमारा सिग्नल सिग्नल आ रहा है ऑडियो का, तो हमारा नीचे का सेक्शन हमारा ओके है। अब जो है फॉल्ट हमारा इस बोर्ड से रह गया, HDMI बोर्ड से। ठीक है, अब ये जो सिग्नल है हमारा, ये एक नीचे ऐसी लगी हुई है, इस साइड में, नीचे की साइड, बैक साइड में। उसका दिखा देता हूँ एक बार। तो देखिए, ये आईसी जो है नीचे की साइड लगी हुई है। ठीक है, इसके अंदर जो है हमारे सिग्नल, जो हमने यहाँ पर से जो चेक किए हैं, वो हमें चेक नीचे से करना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ये जैक लगा हुआ है और यहाँ पर से कनेक्ट है। और फिर ये HDMI बोर्ड खोलेंगे, अगर ये बोर्ड को खोलेंगे तो हम इन कनेक्टर को कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो इस कंडीशन में हम इसको कैसे चेक करें? तो यहाँ पर देखिए, ये कुछ रेजिस्टेंस लगी हुई है यहाँ पर। ये देखिए पहले, ये यहाँ पर ये DSP IC है, इसके बगल में यहाँ पर एक छोटी IC है, उसके वहाँ पर पास में ये रेजिस्टेंस लगी हुई है, यहाँ पर ये वाली, ये वाली रेजिस्टेंस है। यहाँ पर हमें सिग्नल चेक करना है, LRCK का, BCK का, डाटा का। ये हमारे सिग्नल यहाँ पर आ रहे हैं, जो कि इस IC में इनपुट होते हैं। ठीक है, वो सिग्नल चेक करने हैं। वो आईसी जो बैक साइड लगी हुई है, वो आईसी से आउट देगी। फिर ये मिक्सिंग होके ये बोर्ड से नीचे की तरफ जाएगी और फिर ये ऑडियो सेक्शन में जाएगी साउंड। तो नीचे से चेक करने का बता दिया तरीका। वो
जो इनपुट के सिग्नल है वो हमें यहाँ से चेक करने हैं, और उस आईसी के जो आउटपुट के सिग्नल है वो यहाँ इन रजिस्टेंसों को चेक करने हैं। ठीक है, अगर वो नहीं आ रहे हैं तो नीचे की हमारी आईसी ख़राब हो जाती है। अब उससे पहले हमें क्या करना है, इसकी वोल्टेज सप्लाइयाँ भी चेक करनी है। सिग्नल तो देख लिया हमने, आ रहे या नहीं आ रहे, अब हमें वोल्टेज भी चेक करना है। तो देखिए यहाँ पर जो है ये आईसी लगी हुई है, एक तो मेमोरी आईसी है, क्रोम आईसी। तो इसकी पिन पे भी देखो हमें 3.5 वोल्ट शो होनी चाहिए। यहाँ पर 3.5 वोल्ट हमारी इस कंडीशन में हमारे पास नहीं आ रही थी, इस फॉल्ट में। ठीक है, अब यहाँ पर जो वोल्टेज देता है वो एक इधर आईसी लगी हुई है, आईसी 2008, ये वाली 2008 लगी हुई है। इसकी ये 4 नंबर पिन पे वोल्टेज इनपुट होती है करीब 5.5-6 वोल्ट, और यहाँ से 3.5 वोल्ट आउट होनी चाहिए। ठीक है, और 3 नंबर पे हमारा इस आईसी को ऑन करने के लिए वोल्टेज आती है। 4 नंबर पिन पे इनवोल्ट है, ये 6 नंबर पिन पे हमारा आउटपुट है, 3.5 वोल्ट होनी चाहिए। और एक यहाँ पर इनपुट, इसको आईसी को ऑन करने के लिए स्विचिंग वोल्टेज आती है, यहाँ पर 1.5-2 वोल्ट होनी चाहिए, जो कि यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रही है। अब यहाँ पर जो है वोल्टेज नहीं आ रही है, तो यहाँ पर जो वोल्टेज आती है वो यहाँ से ये आईसी से हमें इस आईसी पे मिल इस आईसी से हमें वहाँ मिलती है वोल्टेज। ठीक है, जो इसकी 3 नंबर पिन पे हमें ऑन करने के लिए जो सप्लाई मिलनी है वो इस आईसी पर हमें इस आईसी से मिलेगी। ठीक है, तो इसकी पिन देखिए 5, इसकी 5 नंबर पिन जो है हमारी सप्लाई इनपुट की है, वही 5.5-6 वोल्ट आती है। और 4 नंबर पिन जो है हमारी आउटपुट की है, जिस पे हमें अभी 1 वोल्ट करीब मिल रहा है। और देखिए यहाँ पर जो है 1 नंबर जो पिन है इसकी, ये इसकी इनपुट वोल्टेज है, स्विचिंग सप्लाई आती है, यहाँ पर हमारी 2.5 वोल्ट आ रही है। ठीक है, 2.5 वोल्ट आ रही है, लेकिन ये यहाँ से आउट नहीं कर रहा है। अब ये आउट क्यों नहीं कर रहा है, या तो आगे शॉर्टिंग है हमारी, कोई ऐसी ख़राब है, और या ये रेगुलेटर हमारा ख़राब है। तो मैं इस रेगुलेटर को एक बार हटा के चेक करके बताता हूँ। तो फ्रेंड्स हमारा ये सिस्टम रिपेयर हो गया है, साउंड आ गई है इसमें, देखिए डीवीडी मोड पे है। इसके अंदर हमने देखिए एक ये 3.3 वोल्ट का सर्किट लगाया था, जैसे कि मैंने बताया था। यहाँ में 3.3 वोल्ट आउट नहीं मिल रहा था, जो कि इस आईसी को वोल्टेज आती है। ये ऑन करने के लिए इस रेगुलेटर को ऑन करता है, उसके बाद आगे की सप्लाइयाँ इस आईसी पे आगे की सप्लाइयाँ बनती हैं। ठीक है, तो ये हमारा ओके हो गया है।